जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। शेख साहब को पतला देखना चाहते हो, मुझे वक्त दो तो मैं इंशाल्लाह सुबह के वक्त बर्ड्स फॉर सेल के स्टेटस नहीं लगाऊंगा। जो भी बर्ड्स फॉर सेल होंगे मेरी कोशिश होगी कि मैं शाम के वक्त लगाऊं ताकि रातों रात मेरी रात को डील्स फाइनल हो। सुबह के वक्त कासिम को बुलाकर मैं कार्गो के लिए रवाना कर दूं ताकि मैं अपने टाइम को सही तरह मैनेज कर पाऊं। इस वक्त जिम्मेदारियां बहुत है, काम बहुत ज्यादा है, वक्त कम है। होप यू अंडरस्टैंड। अस्सलाम वालेकुम। DD Pablo split Eno, DNA female, ring number 107. Green Fisher, split upline, split blue, possible split pale fellow, ring number L Maktab 4. इसकी उम्र 4-5 महीने का। DNA male. Violet Ewing Fishery, DNA मेल, रिंग नंबर 119 और उसके साथ ये ग्रीन फिशर स्प्लिट ब्लू 1 ब्लू 2, रिंग नंबर NS 682। ग्रीन यूविंग स्प्लिट ब्लू DNA मेल, रिंग नंबर 18। पाब्लो फिशरी DNA फीमेल, रिंग नंबर 20। दोनों बर्ड्स की उम्र 4 या 5 महीने के दरमियान है।